चाइना की सिटीज के अंदर इस तरह के जाइंट रूम्स बनाए जाते हैं जहां पूरी बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन अंदर ही होता है। ये रूम्स इतने बड़े होते हैं कि इनके अंदर 15 फ्लोर तक की बिल्डिंग इजीली बन सकती है। इस टेक्नोलॉजी की वजह से कंस्ट्रक्शन की धूल बाहर नहीं जाती और खराब वेदर का कोई काम पर इफेक्ट नहीं पड़ता। इसी रीजन से क्राउडेड रेजिडेंशियल एरियाज में ऐसे स्ट्रक्चर्स यूज किए जाते हैं ताकि कंस्ट्रक्शन जल्दी खत्म हो और सिटी का एनवायरनमेंट भी स्टेबल रहे।